बहुत समय पूर्वे सुंदरबन विशाल जंगल रे दुईटी सिंह राज करतुले। जणे थिला न्यायवादी दयालु एवं बुद्धिमान शेरू सिंह एवं अन्य जनक लोभी निष्ठुर एवं धूर्त गब्बरू सिंह। सेमाने दुई जन भाई थिले किंतु सेमानंकर हृदय आकाश पाताल। शेरू सिंह एक उच्च पहाड़ उपर जंगल को चाहि कहूची, एही जंगल को सुरक्षा देवा मोर दायित्व। जदिओ मो भाई भूल बाटरे चली जाऊना कहीं। जंगल खोला पड़िया एक बैठक चली। महाराज तुम बजे प्राणी मानी खाइबा को किछि पाउ नहंते। आमे जनी गब्बरू सिंह याकु तांको अंचल रे शामिल करिसेंती। जदि कहीं अन्याय करे से मो भाई हो कि मु ताकू जंगल नियम शिखाइबी। महाराज की जय, महाराज की जय, महाराज की जय। सेपटे जंगल गभीर गब्बरू सिंह गर्जन गछलता थरी उठे। आजिर शिकार कौन? महाराज केवल गोटे परिवार बाकी अच्छी, रानी मेमना एवं तार छुआ। तो आज तार शिकार हबो, किंतु से शेरू सिंह अंचल मध्य अच्छी। गब्बरू ठारू बड़ कौनसी आईन नहीं। मेमना रानी दौड़ी पड़ाउछि। गब्बरू मेमना उपर को माड़ी बसिला। सेते बेले को गर्जन सुबिला। गब्बरू एही जंगल आउ तुम इच्छा अनुसार चलिब नहीं। तू राजा नुहे शेरू, तू जने कप्टी। खबरदार जदि तुम्हें सीमा लंघन करो तो मते तुमको अटका पड़ो। गब्बरू पछकू हटिगला किंतु ता आखिरे प्रतिशोधर निया जोड़ुला। शेरू को सीधा बल प्रयोग करी नुहे भितर भांगा पड़ो। तांको पानी को मैला करो, तांको शस्य चोरी करो, तांको प्रजा मानकू ता विरुद्ध घृणा भरी दियो। आउ जेति बेले समस्ते परिशान होइजिबे तापरे मु समानकू बंचाइबा पई आसीबी एवं राजा होइजिबी। सकाळ हवा मात्रे जंगल रे गंडगोल आरंभ हो जाए। महाराज नदी दुर्गंध करुची, माछ माने मरुछंती। आमे सीमा निकटरे अद्भुत पादचिन्ह पाइछु महाराज। केवल जिए आपनको सिंहासन चाहि से यह करि परिबो। शेरू सिंह बुझी पड़ला गब्बरू सिंहर काम। चपला पुदा भितरे लुचि रही शुणुला। जेतेबेले जंगल भोकिला थिबो से शेरू सिंह को ही घृणा करिबो। दंगा हेबो दंगा एवं मु हेबी राजा। चपला भୟରେ थरी उठिला। हठात एक डाल भांगीगला। कि अछि सेटारे? चपला कौनसी प्रकार खसी पड़ाइला। चपला सबु किछि राजा को कहिला। शेरू सिंह गभीर स्वर कहले, जदि गब्बरू चतुर तेबे जंगल भी आहुरी बड़ खेल खेल। एक दल गठन करागला जेउठारे अर्जु सीमा पर्यवेक्षण भीमहाती शस्यर सुरक्षा बंटी गुप्त रास्ता दे सूचना देव। चपला गब्बरू दल भितर फाट सृष्टि करिबो। गोविंद जंगल रे बार्ता प्रसार करिबो। समस्ते प्रस्तुत हो जातु। एबे आमे गोटे बड़ मुकाबिला करबाकू जाउछे। चपला गधिया को एकुटिया नहीं जाई कुहे, मु सुनिली जंगलर राजा हेबा परे
ଗବ୍ରୁ ତୁମକୁ ଜଙ୍ଗଲରୁ ବାହାର କରିଦେବ। କଣ କ୍ୟା ବକ ରହେ ହୋ? ଟିକେ ଭାବ, ତୁମେ ତା ପାଇଁ ସବୁ କିଛି କରୁଛ, ତାପରେ ବି ତୁମର କୌଣସି ସ୍ଥାନ ରହିବ ନାହିଁ। ଗୋଧିଆର ମନରେ ସନ୍ଦେହର ବୀଜ ବୁଣାଗଲା। ଗବ୍ରୁ ପୁଣି ମେମନା ରାଣୀକୁ ଧରିବାକୁ ଯାଏ, କିନ୍ତୁ ଏଥର ସାମ୍ନାରେ ଠିଆ ହୋଇଥିଲା ବିରାଟ ହାତୀ ଭୀମ। ଗବ୍ରୁ, ଏହି ମେମନା ରାଣୀ ଏବେ ଜଙ୍ଗଲର ପିଲା ଏବଂ ମୋ ସୁରକ୍ଷାରେ ଅଛି। ମୋ ସାମ୍ନାରୁ ହଟିଯା ଭୀମ। ପ୍ରଥମେ ମତେ ଜବାବ ଦିଅ, ତୁମେ ରାଜା ଭାବରେ ମୋର କଣ ହେବ? ଆରେ ଗୋଧିଆ, ଚୁପଚାପ ମତେ ସାହାଯ୍ୟ କର। ପ୍ରଥମ ମତେ ଜବାବ ଦିଅ। ଆବେ ୟାର, ତୁମେ ସମସ୍ତେ ମୋ ପାଇଁ କେବଳ ମୋହରା ଅଟ, ମୋହରା। ଏହା ଶୁଣି ଗୋଧିଆ ରାଗିଗଲା। ଗୋଧିଆ ଗବ୍ରୁ ଉପରକୁ ଆକ୍ରମଣ କଲା। ଅର୍ଜୁନ ଏବଂ ଗୋବିନ୍ଦ ଆସି ପହଞ୍ଚିଗଲେ। ହଠାତ୍ ସମଗ୍ର ଜଙ୍ଗଲ ଏକ ଗର୍ଜନରେ ଗୁଞ୍ଜରିତ ହୋଇଯାଏ। ଶେରୁ ସିଂହ ଆସି ପହଞ୍ଚିଗଲା। ଗବ୍ରୁ, ତୁ ଜଙ୍ଗଲକୁ ଭାଗ କରିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କଲୁ, କିନ୍ତୁ ଆଜି ଏହି ଜଙ୍ଗଲ ଏକ ହେବ ଏବଂ ତୋର ଶାସନ ସମାପ୍ତ କରିବ। ଶେଷରେ ଗବ୍ରୁ ପରାସ୍ତ ହୋଇ ତଳେ ପଡ଼ିଯାଏ। ମୁଁ ଫେରିବି। ମହାରାଜ, ମୁଁ ଭୁଲ କରିଛି, ଦୟାକରି ମୋତେ କ୍ଷମା କରନ୍ତୁ। ମୋତେ ତୁମ ସାଙ୍ଗରେ ରହିବାକୁ ସୁଯୋଗ ଦିଅନ୍ତୁ। ଭୁଲ ମଣିଷ କିମ୍ବା ପଶୁପକ୍ଷୀ ସମସ୍ତଙ୍କ ସହିତ ହୋଇପାରେ, କିନ୍ତୁ ଅନୁତାପ କରୁଥିବା ବ୍ୟକ୍ତି ହିଁ ସଂଶୋଧନ କରିପାରିବ। ସୁନ୍ଦରବନ ପୁଣି ହସ ଖୁସିରେ ଭରିଗଲା। ମେମନା ରାଣୀ ଜଙ୍ଗଲର ସାହସୀ ରକ୍ଷକ ହୋଇଗଲା। ଚପଳା, ବଣ୍ଟି, ଅର୍ଜୁ, ଭୀମ, ଗୋବିନ୍ଦ ସମସ୍ତେ ସେମାନଙ୍କର ଦାୟିତ୍ୱ ପାଳନ କରିବାକୁ ଲାଗିଲେ। ରାଜା ବଳ ଶକ୍ତିରୁ ନୁହେଁ, ରାଜା ତ ଏକତା ଏବଂ ନ୍ୟାୟ ଦ୍ୱାରା ସୃଷ୍ଟି ହୁଏ।